Hare Krishna. Subscribe to Madhava's Rock Band and press the bell icon on the YouTube app to never miss any update. Hare Krishna. राम नवमी के अवसर पर हम आपको श्री राम स्तुति वीडियो द्वारा एक मैसेज कन्वे करना चाहते थे। आप इस वीडियो को इस लिंक पर देख सकते हैं। इस वीडियो में एक ऐसा सुंदर वृक्ष दिखाया है जो कि सही समय पर माता पिता द्वारा ज्ञान यानी नॉलेज, संस्कृति यानी कल्चर के बीज बोने का एक परिणाम है। आप सभी सोच रहे होंगे कि इस वीडियो में जितने भी लोग हैं वह सभी एक्टर्स हैं, बल्कि ऐसा नहीं है। वो सभी लोग एक परिवार का हिस्सा हैं, एक ऐसा परिवार जिससे हम सबको इंस्पिरेशन लेनी चाहिए। तो आइए मैं आपको उस परिवार के सभी सदस्यों से मिलवाता हूं। जय सियाराम। माय नेम इज सीता कदम एंड आई एम डूइंग माय SYBA इन साइकोलॉजी। रामचंद्र कृपालु भजनम, इट्स माय फेवरेट राम भजन सिंस माय चाइल्डहुड। माय फादर हैड दिस वाज आई थिंक माय फर्स्ट राम भजन दैट आई हैड हर्ड। रामचंद्र कृपालु भज मन हरण भव भय दारुणम, नवकंज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणम। आई लव दिस राम भजन बिकॉज इट एवरी वर्ड ऑफ इट is so well described and every word has such deep meaning about Lord Ram's personality, his character, and this is what inspires me and this is what I love about all our Ram bhajans in fact. And but this one particularly, it every word is so well defining the personality of Lord Ram. And this is what I love about this bhajan. Palu bhaj man haran bhav bhay darunam, nav kanj lochan kanj mukh kar kanj pad kanjarunam, kandarp agnit amit chavi nav neel neeraj sundaram, pat peet manahu tadit ruchi suchi nami janak. When I got to know about this music video and that they asked me that I'm if I could actually act in this music video, and when I came to know that Ram Bhajan, this Ramchandra Kripalu Bhajanam, where it's my favorite song actually, so I was really very excited to know, first of all because it's my favorite bhajan, and second of all I'm working with Madhavas. I mean, that was one of the best part actually. So it's very special. This bhajan itself is very special for me, and it's like a dream come true actually, for working in a music video wherein this song is the one on which we are working. So it's really wonderful. जय हनुमान ज्ञान गुण सागर, जय कपी सतीह लोक उजागर, राम दूत अतुलित बलधामा, अंजनी पुत्र पवन सुतना। जय श्री राम। मेरा नाम है श्याम सुंदर राजेश कदम, मैं आठवीं में हूँ। रेडी, चलो 3 2 1 एक्शन। जब मैंने हनुमान जी का रोल किया तभी मेरे को बहुत अच्छा लगा, क्योंकि उनके जैसा तो शक्तिमान तो कोई ही नहीं है। अगर मैं उस जन्म में जा पाता तो फिर मैं उनका भक्त बनने का तैयार हो जाता है। Okay, singing in the double speed was actually a task, actually, frankly, because it was actually the double speed was actually like a tongue twister for me. And shooting with these guys, it's really fun. It's insane. It was not like more like we are working on something. No, it was just fun. कि हम लोग मिल रहे हैं and हम लोग कुछ अच्छा कर रहे हैं. So ये भाग रही है. ये भाग कम रही है. जंप पे ज़्यादा मार रही है. तुम कंगारू हो गए थे. We're trying to make her run genuinely. She is jumping like as if there are some springs in her shoes. हम लोग लड़ाई आपस में कभी कभी करते हैं।
मैं ज्यादा पीटता हूँ दीदी को, कभी कभार दीदी मेरे को ज्यादा पीटती है। जब मेरे को ब्रज किशोर प्रभु जी और निर्दोष प्रभु जी ने ये कहा कि मुझे बाल खींचने मेरे बहन के, तो फिर तो मुझे बहुत ही मजा आया, क्योंकि बार बार खींचने में तो मजा तो आएगा ही, अगर कट कट बोलते जाएंगे तो फिर वापस से खींचना पड़ेगा, पर बहुत मजा आता था तब। एंड इट्स एक्चुअली रेवोल्यूशनरी व्हाट दीज गाइज आर डूइंग, एंड आई हैव स्पोकन अबाउट दिस बिफोर ऑल्सो, दैट दे आर वेरी रेवोल्यूशनरी बिकॉज दे आर इंस्पायरिंग द यूथ विथ देयर टैलेंट विच इज देयर रॉक म्यूजिक ऑफ कोर्स, एंड through their music they are actually trying to bring up a change within the minds of the youth today, and this is something that really inspires me, and that's why I was really very excited when I came to know that I'm going to be a part of this. My hero is Hanuman ji because he is talented, strong, sensitive, intelligent and great devotee of Lord Ram. एक आदर्श माँ अपने बच्चों की सबसे पहली मित्र होती है, और सच्चा मित्र वही होता है जो राम की सेवा में हमें लगा दे। रामायण में से मुझे सबसे ज़्यादा माँ सुमित्रा का चरित्र बहुत आकर्षित करता है। उन्होंने अपने सबसे बड़े बेटे लक्ष्मण को राम जी की सेवा के लिए वनवास भेज दिया, और दूसरे बेटे शत्रुघ्न को राम भक्त भरत जी की सेवा में लगा दिया। जब हनुमान जी अयोध्या पहुंचे और उन्होंने बताया कि उन्हें लक्ष्मण जी जो घायल हुए हैं उनको ठीक करने के लिए जाना है, तो उन्होंने बोला कि आप लक्ष्मण की चिंता छोड़ दो और शत्रुघ्न को साथ में लेके जाओ और राम को युद्ध में जिता दो। उन्होंने जो भक्ति अपने बच्चों को सिखाई, जो प्रेम सिखाया भगवान श्री राम के लिए, उसका कोई भी मोल नहीं है, कोई तोड़ नहीं है। यदि भारत की हर माँ सुमित्रा जी से प्रेरणा ले तो भारत जल्द ही महाशक्तिशाली ही नहीं विश्व गुरु बन जाएगा। लॉर्ड राम इज अनडिफीटेबल, बट यस देयर इज वन पर्सन हु कैन डिफीट हिम, and that person is none other than Sita. When Sita tells Ram that I want to accompany you to the forest for 14 long years of exile, he says, my dear Sita, do you even know what a forest is? There won't be flowers spread on the ground for you to walk, just as in Ayodhya. You will have to walk on thorns which will prick your soft feet. There won't be feasting, grand feasts won't be arranged for you when you will be hungry. You may have to fast for many, many days, many weeks perhaps. Your friends and family won't accompany you. You may be surrounded by wild beasts who will be ready to eat you at any point of time. He tried to daunt Sita. He tried to discourage her. But what was Sita's reply? She gave a sweet smile and gazed into his eyes. And she said, oh my dear Ram, when you are with me, thorns will be like flowers to me. Fasting will be feasting, and wild animals in the jungle will be my most cherished family members. But without you, flowers will be like thorns. Feasting will be fasting, and my family, my friends, my loved ones, my relatives, everyone will be my worst enemies. They will be like wild beasts to me. Please, oh Lord, don't separate me from you. That's it. Lord Ram was defeated. Mother Sita's loving words, her sweet love for him defeated him completely. And that's why I love Sita. Jai Siya Ram.
आज हमारा महान देश भारत एक चुनौती पर खड़ा है। देश का मूलभूत घटक परिवार होता है और परिवार का मूलभूत सिद्धांत होते हैं त्याग और कर्तव्य। तो जब त्याग और कर्तव्य की बात आती है तो हमें श्री राम जी के चरित्र से और बेहतर उदाहरण कहां मिलेगा। जैसे कि जब उनका राज्याभिषेक हो रहा था उसके पहले ही दिन केवल अपनी मां की इच्छा पूर्ण करने के लिए वे वनवास चले गए। वो तो चले गए, उनके पीछे पीछे उनकी पत्नी भी चली गई। इतना ही नहीं, राम जी को तो बताया गया था परंतु लक्ष्मण जी को किसी ने कहा नहीं था कि आप भी वनवास चले जाओ, परंतु क्योंकि उनके बड़े भैया जा रहे थे इसलिए वे भी उनके पीछे चले गए। इतना ही नहीं, जिसके लिए राम जी को वनवास भेजा गया वे भरत महाराज भी उनके पीछे पीछे चलने के लिए तैयार हो गए। उन्होंने अयोध्या का राजपाट 14 वर्ष संभाला परंतु कोई फैसिलिटी नहीं ली। तो ये त्याग का और कर्तव्य का एक उत्तम उदाहरण है। हमें हमारे परिवार को, हमारे देश को और हर संस्थान को इस सिद्धांत की आवश्यकता है, त्याग और कर्तव्य। तो इसीलिए श्री राम जी हमारे देश भारत देश के प्राण हैं। जय सिया राम। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करिए, शेयर करिए, आपके कमेंट्स दीजिए और अवश्य सब्सक्राइब कीजिए। जय सिया राम।